हेलो फ्रेंड्स। आज की वीडियो में हम फिर से एक बार इंटरनल कंबशन इंजन यानी कि आईसी इंजन पर कुछ एमसीक्यू डिस्कस करने लगे हैं। ये तीसरी वीडियो है। इससे पहले की दो वीडियोस में भी मैं बेसिक जो क्वेश्चंस थे आईसी इंजन पर वो डिस्कस कर चुका हूँ। तो आज फिर से स्टार्ट करते चलो नेक्स्ट वीडियो। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर ये है कि एंटी नॉक प्रॉपर्टी ऑफ सी आई इंजन कैन बी इम्प्रूव्ड बाय। सी आई इंजन मतलब कि कंप्रेशन इग्निशन इंजन। तो हम सी आई इंजन यानी कि डीजल इंजन कह लो, जो मर्जी कह लो, इसकी जो एंटी नॉक प्रॉपर्टी है वो किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं। फर्स्ट ऑप्शन गिवन है हमें हेक्साडिकेन की हेल्प से। सेकंड ऑप्शन है हमारे पास एमाइल नाइट्रेट की हेल्प से। थर्ड ऑप्शन है हमारे पास टेट्रा इथाइल लेड की हेल्प से। या डी ऑप्शन है हमारे पास ट्राई मिथाइल पेंटेन, ये पेंटीन है, ठीक है, उसकी हेल्प से। तो कौन सा ऑप्शन है इसमें से राइट आंसर में बताना है। एंटी नॉक प्रॉपर्टी जो हमने डिस्कस कर दिया वो पहले जो हमने आईसी इंजन की सीरीज पढ़ी थी उसमें वीडियोस थी, हमने डिस्कस किया था सब कुछ कि कैसे नॉकिंग के प्रॉब्लम्स आते हैं सीआई इंजन में या एसआई इंजन में। तो वही कहा गया इसमें जो नॉकिंग के प्रॉब्लम्स होते हैं उनको कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं हम। जैसे चार फैक्टर्स दिए इनमें से क्या चीज़ ऐड करेंगे तो उसकी जो एंटी नॉक प्रॉपर्टी जो इम्प्रूव हो जाएगी, यानी उसमें नॉकिंग के प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी। तो इसका जो राइट आंसर है, करेक्ट आंसर है, वो है ऑप्शन बी, यानी कि हम एमाइल नाइट्रेट की हेल्प से सीआई इंजन के एंटी नॉक प्रॉपर्टी को इम्प्रूव कर सकते हैं। अब उसी तरह से जहाँ पे सेकंड क्वेश्चन कहा गया, सिंपल सा क्वेश्चन, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे कहा गया कि सी आर डी आई स्टैंड फॉर, यानी कि सी आर डी आई की हमें फुल फॉर्म बतानी है। फर्स्ट ऑप्शन में कहा गया है कंप्रेशन रेशियो फॉर डीजल इंजेक्शन। सेकंड ऑप्शन में कहा गया है कैलोरीफिक रेट इन डीजल इंजेक्शन। थर्ड ऑप्शन में कहा गया है कॉमन रेल डायरेक्ट इंजेक्शन। और डी ऑप्शन में कहा गया है नन ऑफ दिस, इनमें से कोई भी नहीं। तो ये बिल्कुल बेसिक सी चीज़ है, इसके बारे में तो पता होना चाहिए। तो इसकी जो फुल फॉर्म है वो है कॉमन रेल डायरेक्ट इंजेक्शन। इसके बारे में हमने पूरा डिटेल में पढ़ा था जब हमने डीजल इंजेक्शन इंजेक्शन सिस्टम की बात करते फ्यूल इंजेक्शन की, कि किस तरह से फ्यूल को इंजेक्ट किया जाता है सिलेंडर के अंदर। तो वो पूरी डिटेल में हमने इसके बारे में पढ़ा था। देखो बेसिक से आपको इसका आइडिया दे देता हूँ। इसमें था बेसिकली क्या कि हमारे पास एक सिंगल लाइन थी जिसे हम कॉमन रेल कहते थे। उसकी हेल्प से क्या होता था, जो भी फ्यूल है वो सारे फ्यूल इंजेक्टर्स के थ्रू सिलेंडर के अंदर इंजेक्ट किया जाता था, डायरेक्ट इंजेक्शन होती थी। तो इसका मतलब बेसिकली पूरी डिटेल आपको वीडियो मिल जाएगी लास्ट में, वीडियो के एंड में मैं प्लेलिस्ट ऐड कर दूंगा इंटरनल कंबशन सीरीज वाली। आप वहाँ पे जाके वीडियो देख सकते हो डिटेल में। तो बेसिकली हर जो अलग अलग कंपनीज है उन्होंने अलग अलग नाम दिया हुआ इस चीज़ को। जैसे अगर हम सी आर डी आई की बात करें तो हायुंडाई जैसी कंपनीज जो है वो सी आर डी आई यूज़ करती हैं। अगर बाकी कंपनीज की बात करें, जैसे अगर महिंद्रा की बात करें तो वो सी आर डी आई यूज़ करते हैं। बी एम डब्ल्यू की बात करें तो वो सिर्फ डी से नोट करते हैं इस चीज़ को। इसी तरह से मतलब अगर मर्सिडीज की बात करें वो सिर्फ सी डी आई बोलते हैं। तो हर एक कंपनी अलग अलग नाम है, लेकिन जो बेसिकली है क्या चीज़ है सी आर डी आई, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आपको आईसी इंजन के बारे में इंटरेस्ट है या उसमें इंटरेस्ट है ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए पूरी डिटेल्स क्या चीज़ है बेसिकली ये। अब थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर कहा गया है विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज और या फिर और करेक्ट, मतलब इन जो हमारे पास स्टेटमेंट्स गिवन में से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट ऑप्शन में हमें कहा गया है कि बैटरी इग्निशन सिस्टम इज कॉमनली एम्प्लॉयड इन कार्स एंड लाइट कमर्शियल व्हीकल्स। ठीक है, कि बैटरी इग्निशन सिस्टम हमने पढ़ा, दो तरह के इग्निशन सिस्टम हमने पढ़े थे। एक था बैटरी इग्निशन सिस्टम, एक था मैग्नेटो इग्निशन सिस्टम। और इसमें पहले कहा गया है कि बैटरी इग्निशन सिस्टम को हम एम्प्लॉय करते हैं कार्स में और लाइट कमर्शियल व्हीकल्स में, वहां पर यूज करते हैं। सेकंड ऑप्शन में कहा गया है कि मैग्नेटो इग्निशन सिस्टम इज मेनली यूज्ड इन रेसिंग कार्स एंड टू व्हीलर्स, कि मैग्नेटो इग्निशन सिस्टम को हम रेसिंग कार्स और टू व्हीलर्स में यूज करते हैं। थर्ड ऑप्शन में कहा गया बोथ ए एंड बी, यानी कि फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट दोनों करेक्ट हैं। और डी ऑप्शन में कहा गया कि इनमें से कोई भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। तो इसका राइट आंसर है जो ऑप्शन सी, यानी कि फर्स्ट स्टेटमेंट भी करेक्ट है और सेकंड स्टेटमेंट भी करेक्ट है। ये दोनों कैसे काम करते हैं, इनमें कैसे वर्किंग होती है, अगर हम जैसे गाड़ी में चाबी लगाते हैं उसके बाद क्या काम होता है प्रोसेस, वो सारा इस वीडियो में हमने डिस्कस किया था। तो अभी तो सिर्फ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन डिस्कस करें तो अभी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। तो राइट आंसर जो है इसका आंसर ए और बी, यानी कि सी ऑप्शन हमारे पास राइट आंसर है इसका। अब फोर्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर कहा गया है विच ऑफ द फॉलोइंग, फिर से कहा गया कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट ऑप्शन में कहा गया सुपरचार्जर वर्क्स ऑन इंजन पावर, कि सुपरचार्जर जो है वो इंजन के पावर पे वर्क करता है। सेकंड ऑप्शन में कहा गया टर्बोचार्जर वर्क्स ऑन एग्जॉस्ट एमिशन पावर, टर्बोचार्जर क्या करते हैं, जो एग्जॉस्ट गैसेस निकलते हैं उनकी पावर से काम करता है। थर्ड ऑप्शन में कहा गया टर्बोचार्जर इज मोर एफिशिएंट व्हाइल सुपरचार्जर इज लेस एफिशिएंट, कि टर्बोचार्जर ज्यादा एफिशिएंट है और सुपरचार्जर कम एफिशिएंट है। और डी ऑप्शन में कहा गया ऑल ऑफ द अबव। इसको राइट आंसर है वो ऑप्शन डी, ऑल ऑफ द अबव। क्यों? क्योंकि हमें पता है सुपर चार्जर इंजन की पावर पे वर्क करता है, क्योंकि हम यहाँ पे चेन वगैरह की हेल्प से इस पे काम करते थे, जो क्रैंक शाफ्ट में पावर मिल रही थी
उसकी हेल्प से हम एक्स्ट्रा एयर जो है डेंसिटी बढ़ा रहे थे मतलब कंबशन चैम्बर के अंदर। और टर्बोचार्जर में हम क्या कर रहे थे, जो एग्जॉस्ट गैसेस निकल रही थी इंजन से उन्हें यूज करके, तो अगर टरबाइन में जो अरेंजमेंट थी उसकी हेल्प से हम एक्स्ट्रा एयर को कंप्रेस करते इंजन सिलेंडर के अंदर। और उसके कारण टर्बोचार्जर ज़्यादा एफिशिएंट है। क्यों? क्योंकि टर्बोचार्जर क्या करता है, एग्जॉस्ट गैसेस को यूज करता है, और सुपरचार्जर इंजन की जो क्रैंकशाफ्ट है उसी को यूज करता है, तो इसलिए सुपरचार्जर थोड़ा लेस एफिशिएंट है। तीनों की तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी यानी कि ऑल ऑफ द अबव। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर कहा गया है ट्विन चार्जर इज, कि ट्विन चार्जर क्या चीज है, इसको क्या कहा जाता है। या फिर फर्स्ट ऑप्शन में कहा गया है कि ट्विन चार्जर इज आल्सो नोन एज सुपर चार्जर, कि ट्विन चार्जर को सुपर चार्जर भी कहा जाता है। सेकंड में कहा गया कि ट्विन चार्जर को टर्बो चार्जर कहा जाता है। थर्ड ऑप्शन में कहा गया कि सुपर चार्जर और टर्बो चार्जर का कॉम्बिनेशन है। और फोर्थ में कहा गया कि ये चार्ज ऑफ पेट्रोल एंड एयर मॉलिक्यूल्स इन पेट्रोल इंजन, कि ट्विन चार्जर का मतलब है कि ये अगर हम पेट्रोल इंजन की बात करें, वहाँ पेट्रोल का मिक्सचर आता है, ये फ्यूल का मिक्सचर आता है, उसका चार्ज जो है उसको ट्विन चार्ज कहा जाता है या ट्विन चार्जर कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर है वो ऑप्शन सी, यानी कि ये कॉम्बिनेशन है सुपर चार्जर और टर्बो चार्जर का। इनमें दोनों में जो भी लिमिटेशंस थी उन लिमिटेशन को ओवरकम करने के बाद ट्विन चार्जर आया। मतलब कि दोनों में कुछ ना कुछ लिमिटेशंस थी, उनको दूर करके ये ट्विन चार्जर बनाया गया। ठीक है, दोनों कंबाइन कर दिया गया। अब सिक्स क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर कहा गया है विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट रिगार्डिंग द कंबशन इन एसआई इंजन। अगर हम स्पार्क इग्निशन इंजन यानी कि पेट्रोल इंजन की बात करें, जो स्टेटमेंट्स गिवन है वैसे कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट ऑप्शन में कहा गया है देर आर थ्री स्टेजेस ऑफ कंबशन, कि एसआई इंजन की बात करें तो वहाँ पे तीन स्टेजेस में कंबशन होता है। सेकंड ऑप्शन में कहा गया है कि देर आर फोर स्टेजेस ऑफ कंबशन, कंबशन की फोर स्टेजेस होती हैं। थर्ड ऑप्शन में कहा गया कि इग्निशन लैग, फ्लेम प्रोपोगेशन एंड आफ्टर बर्निंग। अगर तीन स्टेजेस होती हैं तो वो इग्निशन लैग, फ्लेम प्रोपोगेशन और आफ्टर बर्निंग है। अगर चार स्टेजेस की बात करें तो उनके नाम है प्री इग्निशन, इग्निशन, फ्लेम प्रोपोगेशन, आफ्टर बर्निंग, ये चार स्टेजेस के नाम है। ई ऑप्शन में कहा गया है कि ए स्टेटमेंट भी करेक्ट है और सी स्टेटमेंट भी करेक्ट है। एफ ऑप्शन में कहा गया है कि बी स्टेटमेंट भी करेक्ट है और डी स्टेटमेंट भी करेक्ट है। अब इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ई, बोथ ए एंड सी, क्योंकि हमें पता है कि एसआई इंजन में तीन स्टेजेस में कंबशन होती है। तो मतलब कि ए जो करेक्ट है, वो तीन स्टेजेस के नाम है इग्निशन लैग, फ्लेम प्रोपोगेशन एंड आफ्टर बर्निंग। इसलिए जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ई यानी कि बोथ ए एंड सी। इसके बारे में हमने पूरे अलग से वीडियो बनाई थी कि किस तरह से एसआई इंजन में और सीआई इंजन में किस तरह से कंबशन होता है, कैसे कौन सी स्टेजेस होती है, इनके बारे में डिटेल में पढ़ा था। तो सारा वो आईसी इंजन में प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। अब सेवंथ क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर कहा गया कि इग्निशन लैग इन एसआई इंजन लाइज बिटवीन। अगर हम इग्निशन लैग की बात करें स्पार्क इग्निशन इंजन में तो वो किसके बीच में लाई करता है। यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन में कहा गया है 0.00015 टू 0.0002 सेकेंड्स। सेकंड में कहा गया 0.00022 टू 0.0005 सेकंड। और थर्ड सी ऑप्शन में ये कहा गया और डी ऑप्शन में कहा गया इनमें से कोई भी नहीं है। तो उसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए यानी कि 0.00015 टू 0.0002 सेकेंड्स। और कई जगह आपको ये भी मिलेगा कि 0.001 से लेके 0.002 सेकेंड्स। तो कोई भी हो तो दोनों राइट आंसर है, इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, क्योंकि किसी बुक में आपको ये मिलता है यहाँ पे गिवन है, किसी बुक में आपको सिर्फ 0.0015 से 0.002 सेकेंड्स मिलता है। तो दोनों राइट आंसर होंगे। ठीक है, जो दोनों में से जो भी होगा वो राइट आंसर होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर है हमारे पास। अब 8 क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर कहा गया कि विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट रिगार्डिंग द आफ्टर बर्निंग स्टेज इन एसआई इंजन। अब एसआई इंजन की एक स्टेज तो हमने ये इग्निशन लैग की बात की, एक स्टेज है हमारे पास आफ्टर बर्निंग जो थर्ड स्टेज होती है। तो यहाँ पे कहा गया कि आफ्टर बर्निंग स्टेज के लिए जो स्टेटमेंट्स गिवन है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट ऑप्शन में कहा गया है द फ्लेम वेलोसिटी डिक्रीजेस ड्यूरिंग द स्टेज। अगर इस तो ये जो स्टेज है आफ्टर बर्निंग, इसमें क्या होता है, फ्लेम की वेलोसिटी कम होती जाती है। स्टेज जैसे जैसे स्टेज आगे बढ़ती जाएगी फ्लेम वेलोसिटी भी कम होती जाएगी। सेकंड ऑप्शन में कहा गया देयर कैन बी नो प्रेशराइज ड्यूरिंग दिस स्टेज, कि इस स्टेज में प्रेशराइज नहीं होता। जैसे जैसे हम स्टेज में आगे बढ़ते जाएंगे प्रेशराइज नहीं होता। थर्ड ऑप्शन में कहा गया दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, ए और बी। और डी ऑप्शन में कहा गया कि कोई भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। और आफ्टर बर्निंग स्टेज में बेसिकली होता क्या है कि इनिशियली अगर स्टार्टिंग की जब बात करें, जब आफ्टर बर्निंग स्टेज स्टार्ट होती है, सिर्फ उसी वक्त वहाँ पे मैक्सिमम प्रेशराइज देखने को मिलता है। उसके बाद प्रेशर धीरे धीरे कम हो जाता है और फ्लेम वेलोसिटी भी कम होना स्टार्ट हो जाती है। तो इसलिए दोनों स्टेटमेंट्स ए और बी राइट हैं। इसको राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी कि बोथ ए एंड बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर कहा गया है कि विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट रिगार्डिंग द कंबशन इन एसआई इंजन। अगर हम एसआई इंजन की बात करें तो ये स्टेटमेंट्स गिवन है, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट में कहा गया तीन स्टेजेस होती है कंबशन की। सेकंड ऑप्शन में कहा गया कंबशन की चार स्टेजेस हैं। थर्ड ऑप्शन में तीन स्टेजेस के नाम गिवन है। फोर्थ ऑप्शन में
बाकी जो 4 स्टेजेस उनके नाम गिवन है। ई ऑप्शन में कहा गया कि ए और सी स्टेटमेंट करेक्ट है। एफ ऑप्शन में कहा गया बी और डी स्टेटमेंट करेक्ट है। देखो ये बेसिकली क्वेश्चन जो है मैंने शायद से गलत कर दिया यहाँ पे। ये ऐसा इंजन का तो पहली क्वेश्चन हो गया ना, तो यहाँ पर कंबशन इन सीआई इंजन लिख देना आप, ठीक है। मतलब समझ लो कि ये मैं क्वेश्चन जो पूछ रहा हूँ ये सीआई इंजन के रिलेटेड पूछ रहा हूँ, क्योंकि एसआई इंजन का क्वेश्चन मैंने पहले पूछ लिया है, तो ये एसआई इंजन की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो एसआई इंजन में पे कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, यानी कि कंप्रेशन इग्निशन इंजन की बात कर रहे हैं। तो हमने पता सीआई इंजन में तो 3 स्टेजेस होती थी। अगर ये क्वेश्चन एसआई इंजन का होता तो यहाँ पे हमारे पास राइट आंसर होता, वो 3 स्टेजेस होती हैं और 3 स्टेज के नाम लिए, यानी कि हमारे पास आंसर होता वो होता ऑप्शन ई, यानी कि बोथ ए एंड सी। बट यहाँ पे जो मेरा क्वेश्चन था, जहाँ पे जो क्वेश्चन यहाँ पे जो मैं टाइपिंग करता हूँ ऐसे गलती होगी, ऐसा ही वापस लिख दिया मैंने। तो यहाँ पे सीआई इंजन मुझे लिखना चाहिए था, तो मैं सीआई इंजन का कोई क्वेश्चन बना रहा था, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन में क्या कर रहा हूँ, खुद से क्वेश्चन बनाता हूँ तो कई बार गलती हो जाती है लिखने में। तो यहाँ पे सीआई इंजन है, बेसिकली सीआई इंजन के बारे में पूछना चाहता था मैं। तो राइट आंसर है वो ऑप्शन एफ जो है, बोथ बी एंड डी। क्योंकि हमें पता है कि सीआई इंजन में 4 स्टेज होती है कंबशन की, ठीक है। और 4 स्टेजेस के नाम है इग्निशन डिले पीरियड, पीरियड ऑफ रैपिड कंबशन, पीरियड ऑफ अनकंट्रोल्ड कंबशन और आफ्टर बर्निंग। अगर सीआई इंजन की बात करें तो ये 4 स्टेजेस होती हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन एफ, यानी कि बी ऑप्शन भी राइट है और डी ऑप्शन भी राइट है, ठीक है। ये है सीआई इंजन के लिए। अगर एसआई इंजन की बात करते हैं तो हमारे पास ये ई ऑप्शन होता है राइट आंसर, ठीक है। अब टेंथ क्वेश्चन की बात करते हैं इसके बाद। अब यहाँ पर कहा गया है द रेशियो ऑफ एक्चुअल साइकिल एफिशिएंसी टू दैट ऑफ द आइडियल साइकिल एफिशिएंसी इज कॉल्ड। अगर हम रेशियो की बात करें एक्चुअल साइकिल एफिशिएंसी किसके रिस्पेक्ट में, किसके रिलेटिव आइडियल साइकिल एफिशिएंसी का, उसको क्या कहा जाता है। फर्स्ट ऑप्शन में कहा गया इफेक्टिवनेस, सेकंड ऑप्शन में कहा गया नेट एफिशिएंसी, थर्ड ऑप्शन में कहा गया है एफिशिएंसी रेशियो और डी ऑप्शन में कहा गया वर्क रेशियो। इसका राइट आंसर है वो ऑप्शन सी, यानी कि एफिशिएंसी रेशियो। क्योंकि एफिशिएंसी रेशियो ही वो रेशियो है जो हमें बताते हैं कि एक्चुअल साइकिल में कितनी एफिशिएंसी मिल रही है और आइडियल साइकिल की एफिशिएंसी कितनी हो सकती थी, ठीक है। इन दोनों की जो रेशियो है वो एफिशिएंसी रेशियो है। लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, 10th क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर कहा गया है द नॉक इन डीजल इंजन अकर्स ड्यू टू। अगर नॉकिंग की बात करें डीजल इंजन में तो वो किसके कारण होता है, डीजल इंजन की बात करें, ओके। ये ध्यान में रखना है। फर्स्ट ऑप्शन में कहा गया है इंस्टेंटेनियस एंड रैपिड बर्निंग ऑफ द फर्स्ट पार्ट ऑफ द चार्ज। मतलब कि अगर पहले पार्ट की चार्ज की बात करें, इनिशियल कंडीशंस की बात करें, वहां पे रैपिड तेजी से और इंस्टेंटली बर्निंग स्टार्ट हो जाती है, उसके कारण होता है। सेकंड ऑप्शन में कहा गया इंस्टेंटेनियस ऑटो इग्निशन ऑफ द लास्ट पार्ट ऑफ द चार्ज। जो पार्ट का लास्ट चार्ज होता है, जब एंडिंग मतलब चार्ज एंड में, जब सिलेंडर के बिल्कुल एंड में जा रहा होता है, उस टाइम ऑटो इग्निशन हो जाए, उसके कारण नॉकिंग होती है डीजल इंजन में। या फिर सी ऑप्शन में कहा गया डिले पीरियड में रिडक्शन के कारण, और डी ऑप्शन में कहा गया इनमें से कोई भी राइट स्टेटमेंट नहीं है। तो इसका राइट आंसर है वो ऑप्शन ए, यानी कि इंस्टेंटेनियस एंड रैपिड बर्निंग ऑफ द फर्स्ट पार्ट ऑफ द चार्ज। इसका राइट आंसर ए है, ठीक है। और ये डिफरेंस भी है अगर डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन की नॉकिंग की बात करें, तो डीजल इंजन में जो नॉकिंग अगर हम बात करें, वहाँ पे पता है इनिशियली जो, जैसे अगर हम टॉप डेड सेंटर की बात करें तो वहीं पे सारा, और हम कहते हैं रैपिड बर्निंग हो गई, इंस्टेंटेनियस बर्निंग, मतलब वहीं पे सारा जो होता है पार्ट वगैरह वहीं पे सारा हो जाता है, उसके कारण नॉकिंग होती है। और अगर हम पेट्रोल इंजन की बात करें तो पेट्रोल इंजन, अगर यहाँ पे पेट्रोल इंजन क्वेश्चन होता तो उसका राइट आंसर ऑप्शन बी होता है। क्योंकि पेट्रोल इंजन में क्या होता है, जब पार्ट एंड में कंप्रेस हो रहा था, बॉटम डेड सेंटर में पहुंच जाता है पिस्टन, तो उस वक्त जाके तो वहाँ पे इग्निशन की प्रॉब्लम होती है, ऑटो इग्निशन, तो उसको हम नॉकिंग कहते हैं पेट्रोल इंजन में। अगर डीजल इंजन की बात करें तो राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन ए। तो ये था बेसिकली आज के कुछ क्वेश्चंस। इसके बाद में मैक्सिमम एक वीडियो बनाने लगा हूँ और आईसी इंजन पर, क्योंकि 3 वीडियो बना चुका हूँ, ये 4th वीडियो होगी। और बाकी वेल्डिंग की वीडियो तो बना ही चुका हूँ, उसके साथ साथ मैं मटेरियल साइंस की भी बना चुका हूँ। तो इसके साथ और भी कुछ टॉपिक्स हैं उनके ऊपर भी वीडियो बनाता रहूँगा। आज के लिए इतना ही। थैंक यू। जय